Happy Independence Day! Let's make some healthy treats today. Live green and eat healthy with Haier. अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, हायर लाया आपके लिए 13 kg की कैपेसिटी में न्यू वाशर। ये आप चेक करें, ग्रे ब्लैक कलर में आ रही है। एक तो ये क्रॉस वाइज व्हील में होती है, ठीक हो गया। उसके बाद इसकी जो टॉप की कैपेसिटी है वो 13 kg में है। कलर आप इसका चेक कर सकते हैं, ये इसके टाइमर है। आप यहाँ से टाइम जो है इसका आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक हो गया। उसके बाद इसका टब ये चेक करें, आप ये टब चेक करवाएँ। ये इसका टब है, उसमें ये आइडिया फ़िल्टर भी लगे हुए हैं। ये आप उतारें, इसमें जो कचरा वगैरह होता है वो इसके अंदर आ जाता है। फिर आप इसको ओपन करके साफ़ करके दोबारा इसमें आप लगा सकते हैं ऐसे। उसके बाद ये जो पाइप कंपनी ने दिया है, ये पाइप ना बाज़ औक़ात लेडीज़ जो होती है जिनके कमर का इशू होता है वो डायरेक्ट इसमें पानी नहीं डाल सकते हैं, तो कंपनी ने ये पाइप दिया है। ये पाइप आप एक हिस्सा जो इसका है वो इस जगह पे फिट करें। उसके बाद ये दूसरा हिस्सा है, ये टूटी जलाल के साथ इसको लगा के आप इसमें पानी डाल सकते हैं, ठीक हो गया। इसमें ये चीज़ आ गई। बाकी इसका ये जो बैक व्यू भी मैं आपको चेक करवा देता हूँ। ये आप इसकी साइड में है, ये इसका बैक व्यू है। बैक व्यू आप चेक करें, ठीक हो गया। ये इसके अंदर इसकी मोटर वगैरह होती है। ये इसका स्विच आ गया, 3 फेज़ में लगता है। ये इसका जो एग्जॉस्ट वाला पाइप होता है ये है, ठीक हो गया। बाकी इसकी वारंटी की बात करें तो इसमें 10 साल कंपनी मोटर वारंटी दे रही है और 1 साल इसके जो है वो पार्ट्स वारंटी कंपनी दे रही है। बाकी इसमें अच्छा डिस्काउंट चल रहा है, कस्टमर विजिट करें और ये वाशर परचेज़ करें, अच्छा डिस्काउंट इन पर चल रहा है। बाकी आपको मैं शॉप का एड्रेस बता दूँ तो ये शॉप जो है टू हायर स्टोर लिया, अलाइट बैंक के बिल्कुल सामने है, चुबारा रोड पे। आप आएँ और मोज़ेज़ कस्टमर जो है वो विजिट करें और अपनी पसंद की चीज़ परचेज़ करें। मिलते हैं दोस्त नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।